प्रदेश में दवाई की दुकानों पर छापे, 3 खांसी सिरपों पर बैन के बाद औषधि नियंत्रण प्रशासन का औचक निरीक्षण। मध्य प्रदेश में खांसी की दवा से बच्चों की मौत के बाद हिमाचल प्रदेश औषधि नियंत्रण प्रशासन ने दवा सुरक्षा को लेकर पूरे राज्य में सख्ती बढ़ा दी है। 3 खांसी सिरप और रेस्पिफ्रेश टीआर, रिलाइफ और कोल्ड्रिफ पर प्रतिबंध लगाने के बाद अब सोमवार से पूरे प्रदेश में औचक निरीक्षण अभियान शुरू कर दिया है। राज्य औषधि नियंत्रक ने सभी जिलों के ड्रग इंस्पेक्टरों को निर्देश दिए हैं कि वे तुरंत फील्ड में उतरकर मेडिकल स्टोरों, थोक वितरकों, अस्पतालों और निजी दवा गोदामों में छानबीन करें तथा ये सुनिश्चित करें कि प्रतिबंधित सिर्फ कहीं भी बिक्री, स्टॉक या उपयोग में न हो। राज्य औषधि नियंत्रक कार्यालय से सभी जिलों के ड्रग इंस्पेक्टरों को आदेश जारी किए गए हैं कि वे तुरंत फील्ड में उतरकर मेडिकल स्टोरों, अस्पतालों, थोक डिपो और निजी दवा गोदामों में जांच करें और यह सुनिश्चित करें कि प्रतिबंधित सिर्फ रेस्पिफ्रेश टीआर, रिलाइफ और कोल्ड्रिफ अब कहीं भी स्टॉक या बिक्री में न हो। प्रशासन ने ये कदम मध्य प्रदेश में खांसी की दवा से बच्चों की मौत के बाद राज्य में लागू किए गए प्रतिबंध के परिप्रेक्ष्य में उठाया है, ताकि असुरक्षित घोषित सिर्फ हिमाचल के बाजार में उपलब्ध न रहें। खांसी सिरपों के भरेंगे सैंपल। राज्य औषधि नियंत्रक डा. मनीष कपूर ने कहा कि यह कदम दवा सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करने की दिशा में एक आवश्यक कार्रवाई है। उन्होंने बताया कि अब प्रदेश में हर माह खांसी सिरपों की नियमित सैंपलिंग की जाएगी, जिसमें निर्माण इकाइयों से लेकर रिटेल मेडिकल स्टोरों और अस्पतालों तक शामिल रहेंगे।